अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सबसे पहले मुझे याद आया कि आज तो टाइम हो गया है बर्ड्स को दवाई डालने का। तो दोस्तों जल्दी जल्दी मैंने फ्रिज का ढक्कन खोला और दोनों शीशियाँ निकाली बाहर, और मैंने इंजेक्शन ले लिया अपने हाथ के अंदर, और जल्दी से जाके इससे पहले वॉश करते हैं ताकि हमारे बर्ड्स जो है बीमार ना हो। और उसके बाद मैंने जल्दी जल्दी टूटी खोल के इंजेक्शन को वॉश करना शुरू कर दिया, और मैंने अच्छी तरीके से वॉश किया ताकि सारे जो इंजेक्शन के अंदर जितने भी जरासीम है सारे ख़त्म हो जाएं। तो इंजेक्शन साफ़ करने के बाद वापस कमरे के अंदर आया और दवाइयों को हाथ से खोलने की कोशिश करने लगा। तो आहिस्ता आहिस्ता मेरी दवाइयाँ खुलने लगी थी, तो ये मैंने 2 दवाइयों को एक साथ देने की कोशिश की है। तो लिहाज़ा दवाइयों के ढक्कन बहुत सख्त हो गए थे, तो एक हाथ से खोलना बहुत मुश्किल हो गया था। तो आहिस्ता आहिस्ता मैंने दोनों दवाइयों के ढक्कन खोल लिए, और दवाइयाँ देने के लिए दोनों ढक्कनों में दवाइयाँ थोड़ी-थोड़ी डालना शुरू कर दी, और इंजेक्शन की मदद से इन दोनों को अब मैं भरने लगा हूँ। तो जैसी ही दवाइयाँ मैंने खोली तो मुझे पता लगा कि दवाइयाँ तो बैठी हुई हैं। मैंने सोचा कि इनको थोड़ा-सा हिला भी लेना चाहिए ताकि जो है दवाई हमारी अच्छे से इंजेक्शन के अंदर आ जाए। तो मैंने थोड़ा-थोड़ा इंजेक्शन भरना दवाइयाँ शुरू कर दी, और दवाइयाँ भरने के बाद वापसी दवाइयाँ ढक्कन के अंदर डाल दी ताकि दवाइयाँ हमारी वेस्ट ना हों। और उसके बाद मैं दवाइयों को वापसी जिस तरह और दवाइयों को वापसी वैसे खोलने की कोशिश करी, और ताकि दवाइयाँ सारी बंद हो जाएँ। और एक दवाई बंद करने के बाद मैंने अगेन दूसरी दवाई खोल ली ताकि वो भी दवाई जल्दी-जल्दी इंजेक्शन में डाल के मैं जल्दी-जल्दी दोनों को एक ही इंजेक्शन में सही तरीके से डाल लूँ। और ये काम मैंने जल्दी-जल्दी शुरू किया। टाइम हो गया था दोस्तों शाम का, और इंजेक्शन के अंदर मैंने दवाइयाँ थोड़ी-थोड़ी भर ली। उसके बाद मैंने सब दवाइयों को बंद कर दिया। दूसरी दवाई के अंदर भी जो ढक्कन के अंदर दवाई थी वो भी मैंने वापसी डाल दी ताकि दवाई हमारी ज़ाया ना हो। और उसके बाद मैंने फ्रिज का दरवाज़ा खोला वापसी, और दोनों दवाइयाँ अंदर डालने की कोशिश की। ये सामने ब्लू बैंड देख रहे हैं आप सोच रहे होंगे इसके अंदर ब्लू बैंड है, पर ऐसा नहीं, इसके अंदर हमारी चटनी पड़ी हुई है। तो मैंने ये खोल लिया है। तो यार सबसे पहले मैंने जूती-शूती पहन लेते हैं। मैंने कहा इसके बाद इंजेक्शन लेके ऊपर जाते हैं और अपने बर्ड्स को जो है देते हैं। तो यार सबसे पहले मैं सीढ़ियाँ चढ़ रहा था, और रास्ते में आपको मेरे साइड से व्लॉग मेरा बनाते हुए आप देख रहे होंगे। तो यार ये इंजेक्शन मैंने आपको दिखाया, मैंने इतनी सी भर लिया इंजेक्शन। अब आप सोच रहे होंगे मैं सारा दूँगा, तो ऐसा नहीं है भाइयों, सारा नहीं देना। तो यार फाइनली मुर्गी भी मुझे बहुत ही ज़्यादा थोड़ी-सी सुस्त लग रही थी, पर ऐसा नहीं है कि ये सुस्त है। असल में ये थोड़ा-सा जो है शर्मा रही है मुर्गे से। अच्छा, और बाकी मैंने कहा सारे बर्ड्स को देख लूँ, और ये जो तीनों का पेयर है इसको मैंने दे दिया दवाई सबसे पहले। तो उसके बाद दोस्तों मैंने लुटीनों को देखने शुरू कर दिया। तो ये है हमारा लुटीनो जिसे हमें देनी है दवाई। तो अभी मैं अंदर चलते हैं, इंजेक्शन मेरे हाथ में है, और अंदर जाके इनको देते हैं दवाई। तो सबसे पहले दरवाज़ा खोलते हैं, ये दरवाजे का लॉक है, और सबसे पहले दरवाज़ा हमने खोल लिया है, और दरवाज़ा खोल के चलते हैं अंदर। उससे पहले जो है ये जो पैनाफ्लेक्स आप नीचे देख रहे हैं इसको थोड़ा ऊपर करना पड़ेगा हमें, और इसके बाद ही हम जा सकेंगे अंदर। तो फाइनली दोस्तों हम अंदर आने के बाद जो है अपना लॉक जो हमने देसी लॉक बनाया हुआ है उसे हम लगाएंगे ऊपर वाली साइड पे और चलेंगे बट की तरफ। तो दोस्तों ये जो आप डब देख रहे हैं इसी ये वाला मैंने इंजेक्शन देना है। ये जो मेरी उंगली का इशारा आप देख रहे हैं ये वाली डब को मैंने इंजेक्शन देना है। फाइनली इसे पकड़ते हैं दोस्तों। फाइनली मैंने इसे डब को पकड़ लिया है अपने हाथ के अंदर, और अब इसकी बारी आ गई है इसे इंजेक्शन देने की और थोड़ी सी मुँह में दवाई डालने की। तो दोस्तों फाइनली मैंने दवाई दे दी है, और वापस मैंने डब को छोड़ दिया है। जैसे कि आपको नज़र आ रही होगी जो बैठी हुई स्टिक के ऊपर वो वाली हमारी डब है। तो फाइनली लुटीनो की तरफ चलते हैं और लुटीनो को पकड़ते हैं और उसको दवाई देते हैं। तो लुटीनो पकड़ने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, कोशिश करता हूँ कि मेरे हाथ में आ जाए। वो जो सामने आप देख रहे हैं लुटीनो, उनमें से एक फ़ीमेल है हमारी जिसे बीमारी आई हुई है, ठीक है। तो ये इंजेक्शन मैं उसे भी दूंगा। मैंने जो है तोता पकड़ लिया था अपने हाथ के अंदर, और कोशिश कर रहा हूँ पकड़ने की कि वो पकड़ आ जाए, जो कि मैं आपको उंगली से दिखा रहा हूँ। ये वाला तोता जो है वो मैंने पकड़ना है, और फाइनली मैं कोशिश करता हूँ इस तोते को भी पकड़ के हम दवाई दे दें। लिटरली ये जो है वीक तो नहीं है, पर मुझे इस पर शक आ रहा है कि ताकि इसे अगर कोई बीमारी होगी तो वो भी सही हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले कोशिश करते हैं इसको पकड़ने की, और मैं आपको पकड़ के इसको दिखाता हूँ। जिस तरह ये डब है, जिस तरह ये थोड़ी सी आप देख रहे हैं इसके मुंह के आगे दवाई लगी हुई है, इस तरह जो मैं पकड़ के तोते को आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरे चैनल फौज उमर ऑफिशियल टिप्स इसको सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपना और ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।